Hello students, I am hoping that you all are safe and fine at home. Yes, today again you are here with me, Deepika, your science teacher. Today we are going to do our first worksheet of this session, that is class 7. And the purpose of doing this worksheet is, first of all, we are doing the worksheet after every chapter. And hum ye last year bhi karte aa rahe hain. So yes, this is our way to do our chapters. And second thing is, by doing the worksheet, you can prepare yourself for our upcoming PT1. तो यस, इसमें आपने अभी क्या किया है, आपने चैप्टर वन रिवाइज कर लिया होगा. मैंने आपको कल बोला था यू हैव टू रिवाइज चैप्टर वन. सो आई एम थिंकिंग सो कि ऑल ऑफ यू हैव रिवाइज द चैप्टर वन. सो यस, वाइल डूइंग द वर्कशीट योर कंसेप्ट रिगार्डिंग वन विल बी मोर क्लियर एंड योर चैप्टर विल बी रिवाइज. क्योंकि अभी थोड़ा टाइम हो गया हमने चैप्टर वन किए और एज द लॉकडाउन इज गोइंग ऑन वी डिडंट हैव एनी टेस्ट रिगार्डिंग चैप्टर वन. सो इन दिस वे योर चैप्टर वन विल बी रिवाइज इन द फॉर्म ऑफ द वर्कशीट. हमारा वर्कशीट का वर्कशीट हो जाएगा और आपका चैप्टर भी रिवाइज हो जाएगा. सो ऑल थ्री चैप्टर्स वी आर गोइंग टू रिवाइज इन दिस मैनर सो दैट यू कैन प्रिपेयर योर सेल्फ फॉर आर अपकमिंग PT1. सो यस स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट आर फर्स्ट वर्कशीट ऑफ दिस सेशन दैट इज कम्स फ्रॉम द चैप्टर दैट इज न्यूट्रिशन इन प्लांट्स. सो यस, लेट्स स्टार्ट आर वर्कशीट. यस स्टूडेंट, we will discuss the worksheet. I will give you pics of the worksheet. So yes, you can take out the printout of this worksheet and take the hard copy of this worksheet, and you have to paste the worksheet in your notebook as we were doing in our previous class. So yes, I will tell you, you have to paste the worksheet in this manner. आपको स्ट्रेट वर्कशीट लगानी है ताकि वो एक पेपर की तरह बन जाए. आपको वर्कशीट को ऐसे पेस्ट नहीं करना है. मेरी क्लास के बच्चे जानते हैं कैसे पेस्ट करना है. यस, फॉर सेवन्थ है. आपको वर्कशीट को यहाँ पे लंबा प्लेस करना है. अगर फिर भी साइड्स में कुछ बच गई है तो उसको कट कर दो ताकि वो लुकिंग में सही दिखे. वो पेपर्स बाहर निकलेंगे तो वो बहुत ही गंदा लगेगा. यस, लाइक दिस यू हैव दिस वर्कशीट. आपके पास कोई भी वर्कशीट है तो आपको उसको इस तरह से पेस्ट करना है और जो भी एक्स्ट्रा रह जाएंगे उसको कट करना है ताकि वो एक लुकिंग वाइज अच्छी लगे. सो नाउ इट बिकम्स अ पेज ऑफ योर नोटबुक. तो वो बहुत अच्छी लगती है. अगर आप ऐसे वर्कशीट को पेस्ट करते हो तो वो बहुत गंदा लगता है. सो डोंट पेस्ट योर वर्कशीट लाइक दिस. तो ये इस तरह से आपको करना है. यू कैन राइट विद पेन और पेंसिल बोथ. आपका जो मन आए आप उससे लिख सकते हो, पेंसिल लिख सकते हो, पेंसिल से लिख सकते हो. लेकिन सारी की सारी वर्कशीट को आपको नोटबुक में पेस्ट करना है. चाहे आप इकट्ठा पेस्ट कर सकते हो, सारे चैप्टर्स हो गए अब आपके, उसके बाद आप इकट्ठी वर्कशीट को पेस्ट कर सकते हो, नो प्रॉब्लम. लेकिन यू हैव टू पेस्ट इट लाइक दिस. ठीक है. सो यस, इस तरह से आपको वर्कशीट को करना है. नाउ मूव ऑन टू आवर वर्कशीट. यस स्टूडेंट्स, दिस इज आवर फर्स्ट वर्कशीट विच वी आर गोइंग टू डू इन दिस सेशन. इट्स अ पजल वर्ड्स across the vertical lines or horizontal lines. So we have to write some of the sentences as you all know. You have to take the print out of that worksheet and paste in your notebook. Okay, if it is not possible during this lockdown time, then you can paste it afterwards also, but you have to paste whenever you will get time or whenever this lockdown will be over. So our first sentence is across the horizontal line. So yes, first we have to complete our horizontal lines. First one is a partial plant parasite, starts with M. So it's a mistletoe. It's present in our book. So yes beta, what we have to do, we will solve the worksheet here and afterwards I will provide you the answers also in our class WhatsApp group. So you can check it out from your from my worksheet that you have done it right or wrong. Okay, you can match the worksheet. So first one is mistletoe. Next one is bacteria that fix atmospheric nitrogen. Yes, which bacteria is fixing nitrogen for the plants? It's rhizobium, starts with R, rhizobium. Next is a symbiotic association between algae and fungi. Yes, it is lichens. Next one is the organism from whose body a parasite obtain its food. Yes, जिससे parasite अपना खाना लेता है उसको क्या बोलते हैं? It's host. Okay, all four sentences are over. Now it's vertical lines. First one is plants that obtain their nutrients from dead and decaying organic matter.
यस, डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर से कौन से अपना न्यूट्रिएंट्स लेते हैं? इट्स सेप्रोफाइट्स. सो आंसर इज सेप्रोफाइट्स. नेक्स्ट इज अ टोटल पैरासिटिक प्लांट, स्टार्ट्स विद सी, इट्स क्यूस्क्यूटा. सो यस, दीज आर द आंसर्स ऑफ दिस क्वेश्चन. नाउ नेक्स्ट आवर क्वेश्चंस आर ट्रू और फॉल्स. वी हैव टू डू ट्रू और फॉल्स. इफ द स्टेटमेंट इज ट्रू देन वी हैव टू जस्ट राइट द आंसर ट्रू, बट इफ द स्टेटमेंट इज फॉल्स वी हैव टू गिव द आंसर्स टू. फर्स्ट क्वेश्चन इज इंसेक्टिवोरस प्लांट्स आर जनरली ग्रीन प्लांट्स एंड परफॉर्म्स फोटोसिंथेसिस. यस ट्रू, क्योंकि वो इंसेक्ट्स अपना नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट पूरा करते हैं, अपना ग्रीन प्लांट होते हैं और फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फंगी एंड बैक्टीरिया आर ऑटोट्रॉफ्स. नो इट इज फॉल्स. फंगी एंड बैक्टीरिया आर सेप्रोफाइट्स. ओके, आपको ये लाइन लिखनी होगी, फंगी एंड बैक्टीरिया आर सेप्रोफाइट्स. नेक्स्ट क्वेश्चन इज मिजल्टो प्लांट टेक्स लैक्स लीव्स. क्या मिजल्टो में लीव्स नहीं होती? फॉल्स. मिजल्टो प्लांट्स हैज ग्रीन लीव्स. उनके पास ग्रीन लीव्स होती है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज प्लांट कैन नॉट यूज द नाइट्रोजन प्रेजेंट इन द एटमोसफियर. क्या प्लांट एटमोसफियर की नाइट्रोजन नहीं ले सकता? दिस स्टेटमेंट इज ट्रू. प्लांट नाइट्रोजन नहीं ले सकता एटमोसफियर से, उसको फिक्स करवाना पड़ता है. सो दिस स्टेटमेंट इज ट्रू. यू जस्ट हैव टू राइट ट्रू. Now our next question is C. Complete the following with the help of the picture clues. आपको पिक्चर में से देख के क्लूज को क्लियर करना है. These pictures are not so much clear, but these kind of question can come in your PT1 exam. So you have to prepare for the PT1 exam. लेकिन वो जो पिक्चर वहाँ आएंगी वो बिल्कुल क्लियर होंगी, तो आपको इस तरह के questions की प्रैक्टिस होनी चाहिए. So our first question is, यहाँ पे देखो बहुत सारे blanks हैं, तो बेटा डोंट गेट कन्फ्यूज. इन सब ब्लैंक्स को अच्छे से लिखना, जिसका जो आंसर है वही लिखना. ओके, फर्स्ट इज इट इज डैश प्लांट. इट टेक्स न्यूट्रिशन फ्रॉम डैश एंड डैश ऑर्गेनिक मैटर ऑफ डैश एंड डैश. ये कौन सा प्लांट है? दिस इज एन इंडियन पाइप. ये इंडियन पाइप प्लांट है. इट टेक्स न्यूट्रिशन फ्रॉम डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर. ये डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर से अपना फूड लेता है. एंड देन लाइक प्लांट्स एंड एनिमल्स, प्लांट्स और एनिमल्स से ही अपना फूड लेता है. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज इट इज क्यूस्क्यूटा. ये क्यूस्क्यूटा प्लांट है. इट इज अ डैश पैरासाइट. कौन सा पैरासाइट होता है ये? टोटल पैरासाइट. इट टेक्स रेडीमेड फूड फ्रॉम होस्ट बॉडी. ये होस्ट की बॉडी से बना बनाया खाना लेता है. इट हैज अ स्पेशल स्ट्रक्चर कॉल्ड होस्टोरिया टू एब्जॉर्ब रेडीमेड फूड. इसके अंदर होस्टोरिया होते हैं जो रेडीमेड फूड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं. नेक्स्ट इज इट इज डैश. क्या है ये? इट इज लाइकन्स. अगर आपको लाइकन पता लग गया तो आगे सारे आंसर्स तो आप कर ही सकते हो. इट इज अ सिम्बायोटिक एसोसिएशन बिटवीन एल्गी एंड फंगी. ये एसोसिएशन है एल्गी और फंगी का. द डैश कंटेन्स क्लोरोफिल एंड मेक फूड. कौन से पार्ट में एल्गी और फंगी में से किसमें क्लोरोफिल होता है जो खाना बनाता है? इट्स एल्गी. दो एल्गी कंटेन्स क्लोरोफिल एंड मेक फूड. द डैश शेयर द फूड मेड बाय डैश. द फंगी शेयर द फूड मेड बाय एल्गी. वो फंगी शेयर करता है जो एल्गी फूड बनाता है. एंड इट इन रिटर्न प्रोवाइड प्रोटेक्शन. प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, वाटर देता है एंड मिनरल्स देता है टू द एल्गी. उसे खाना लेता है लेकिन बदले में प्रोटेक्शन देता है, वाटर मिनरल्स देता है एल्गी को. ओके, नाउ नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस टाइप इज इट इज डैश. ये क्या है? इट इज अ पिक्चर प्लांट. ये पिक्चर प्लांट का डायग्राम है. इट इज एन इंसेक्टिवोरस. ये इंसेक्टिवोरस है. इट फीड्स ऑन इंसेक्ट्स फॉर फुलफिलिंग इट्स नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट्स. ये इंसेक्ट पे फीड करता है ताकि अपनी नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सके. इट्स लीफ इज मॉडिफाइड एज पिक्चर लाइक लीड टू ट्रैप द इंसेक्ट. इसमें पिक्चर लाइक लीड होती है ताकि इंसेक्ट को ट्रैप कर सके. नाउ लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस वर्कशीट इज आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. यू हैव टू राइट द आंसर. यू कैन राइट इन योर ओन लैंग्वेज ऑल्सो. आई एम जस्ट हेल्पिंग यू आउट टू राइट द वर्कशीट इन माई ओन वर्ड्स. ओके, माई फर्स्ट क्वेश्चन इज हाउ डज कोरल रूट प्लांट्स गेट इट फूड. वॉट इज द मोड ऑफ न्यूट्रिशन कोल्ड. कोरल रूट प्लांट अपना खाना कैसे लेते हैं?
The roots of coral root plants contain fungi, which secretes digestive juices on the dead and decaying matter and convert it into liquid that is used by them as nutrients by the plants. Okay? तो यस कोरल रूट प्लांट्स कुछ एक डाइजेस्टिव जूस बॉडी के बाहर सिक्रीट कर देते हैं जो डेड और डिकेइंग मैटर को कन्वर्ट करके डाइजेस्ट करके लिक्विड फॉर्म में न्यूट्रिएंट की फॉर्म में प्लांट अंदर ले लेता है एंड दिस टाइप ऑफ न्यूट्रिशन इज कॉल्ड सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन. ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट आर होस्टोरिया. होस्टोरिया क्या है. हाउ आर दे हेल्पफुल फॉर क्यूस्क्यूटा प्लांट. कैसे वो हेल्प करते हैं क्यूस्क्यूटा प्लांट को. होस्टोरिया आर स्पेशल स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट इन क्यूस्क्यूटा which pairs into the plant's body on which it climbs for absorption of ready-made food. ठीक है ये plant body के अंदर inject हो जाती है वहां से बना बनाया खाना लेती है और जिससे क्यूस्क्यूटा plant grow करता है. Next and last question of this worksheet is write the natural way of replenishment of nutrients in soil. Natural way कैसे nitrogen की requirement, nutrient की requirement करता है कोई भी plant soil से. Answer is rhizobium bacteria living in the root modules of leguminous plants is the natural way of replenishment of nutrients in the soil. Rhizobium plant जो होता है bacteria जो होता है जो root nodules के अंदर होता है leguminous plants के अंदर वो actually natural way है replenishment of nutrients in the soil का. They take atmospheric nitrogen and convert it into water soluble nitrogen and release it into soil. So in this way the nutrients get replenished in the soil. So beta this is all about your worksheet and this is all about for today's lecture. Aap is worksheet ko complete karna, chapter revise dubara karna aur apni practice karna PT1 ki. So yes this is all about for this video. Thank you.